Can you have the silence on this? To investigate human rights violation in Kashmir. Can you believe in constitution with such kind of observations? Repeal. These will be deleted. Repeal. Your observations are expunged. Like Armed Forces Special Power Act, that grant immunity to honourable member forces. You are abusing the platform. Allow the abusing the platform. You are not aware what you are saying. You have gone too far. Sorry. You have gone too far. So I expunge your observations. You will be understood by the chair. It is wrongly understood by the chair, sir. Sri Sanjeev Arora. Sri Sanjeev Arora. Honorable Minister. Being brought into this house, and I appeal to you that that should not be expunged. It should be expunged. I take very strong exception to this. I would like to ask the Congress Party members who are in alliance with them, if they go along with that, how could that house be hearing this? Those observations are expunged. Congress should stand up and say. I am sure, Honorable, one second, please. Take your seat. All of you take your seat. Please take your seat. Take your seat, honorable members. Honorable, one second. Please. Mr. Arora, please. Parliament member अपनी बात रखने के लिए कोशिश करता है, स्टडी करके लाता है, अपने व्यूज को आपके सामने रखता है। अगर वो ठीक नहीं है, कानून के तहत, कॉन्स्टिट्यूशन के तहत, आपके बिजनेस रूल्स के तहत, तो उसको आप निकाल दे सकते हैं। लेकिन आप टोटली अगर उधर के लोग उठे गड़बड़ करें तो आप वो कहते हैं कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, ये मैं नहीं मानता। आप जरा जो आदमी इधर सॉरी जो मेंबर इधर कहता है उसको कहने दो, और रिबट करने के लिए तो चाणक्य है ना, रिबट करने के लिए है। यहाँ तो होम मिनिस्टर बैठे हैं, यहाँ तो होम मिनिस्टर बैठे हैं, वो हर चीज का रिप्लाई देने के लिए समर्थ है। दूसरे लोग क्यों इंटरफेयर कर रहे हैं मुझे मालूम। और आप कितना भी कोशिश करो, कोई मिनिस्टर बनने वाले नहीं जब तक शाह और मोदी साहब बोलेंगे। डीएमके ने बात कही, माननीय सदस्य डीएमके इनके साथ अलायंस में है, दोनों की गठबंधन की सरकार है। वे घमंडिया गठबंधन के बारे में सब लोग जानते हैं। ये इतना स्पष्ट कर दे सर, ये इतना स्पष्ट है, ये इतना स्पष्ट कर दे कि वो कहते हैं कि सबको अधिकार है, तो जो माननीय सदस्य डीएमके ने कहा उससे वो सहमत है या नहीं है। हम इतना ही अनुरोध कर रहे हैं, कांग्रेस स्पष्ट कर दे कि वो सहमत है कि नहीं है। और रही बात घमंडिया गठबंधन की, उन्होंने माननीय गृह मंत्री को अभी चाणक्य कहा, वैसे हमें कोई दिक्कत नहीं है, हमारे गृह मंत्री पे हमें गर्व है, लेकिन इन्होंने अभी ये शब्द ओके लीडर ऑफ द हाउस प्लीज। आई हर्ड योर सीरियस ऑब्जर्वेशन ऑन अब्दुल्ला जी स्पीच, ऑनरेबल मेंबर स्पीच, बट व्हाट माय रिक्वेस्ट यू प्लीज गो थ्रू द रिकॉर्ड्स। While speaking, he quoted Periyar, one of the most important reformists of the country. What Periyar told? Periyar told about Vithyastha, different caste, different religion. Ke liye. Periyar told like that only. He quoted Periyar's speech only. But how? You verify, sir. Sit down. Take your seat. One second. Would you take your seat? Take your seat first. Take your seat. Don't become a shouting brigade. Take your seat. Honorable members, can we quote anything in this house? Can we quote to the extent of it being sedition, challenging our integrity, going against our constitution, going against the judgment of the Supreme Court this day? No, that will not be acceptable. Mr. Arora will take the floor. No. I will not allow it. Sorry. No. I thought you will contradict him, sir.
I thought you were contradicting this. No. Honorable Home Minister. मान्यवर, मान्य सदस्य ने जो कहा रिकॉर्ड पर रखना नहीं रखना, आप राज्यसभा के नियम और आपके विवेकाधिकार पर जाता है। परंतु मेरे मन में ये सारी बात सुनकर एक छोटा सा सवाल आता है कि कांग्रेस पार्टी स्टेटमेंट से सहमत है क्या? तो आप लोग जो कह रहे हैं इसको तो मैं समझ रहा हूं कि आप सभी इस स्टेटमेंट का समर्थन कर रहे हैं। ये रिकॉर्ड स्पष्ट कर देना चाहिए साहब, ये रिकॉर्ड स्पष्ट होना चाहिए कि कांग्रेस पार्टी मिस्टर अब्दुल्ला के स्टेटमेंट से, माननीय सदस्य अब्दुल्ला के स्टेटमेंट से सहमत है क्या? क्वेश्चन बड़ा शार्प है साहब, कांग्रेस पार्टी इनके स्टेटमेंट से सहमत है क्या? लीडर ऑफ ऑपोजिशन ने अपना रुख स्पष्ट कर देना चाहिए। लीडर ऑफ द ऑपोजिशन, take your seat, all of you. Sir? Let us have cool, calm, composed atmosphere. Take your seat. Leader of the opposition alone will speak. Leader of the opposition will speak. Others take your seat. Dekhiye sir. Every time you keep on shouting, they are not good. You must have some silence zone. उन्होंने जो court some silence zone. उन्होंने that will help you and the house. Yes, sir. Go ahead. Sir, उन्होंने जो court किया, पेरियार के जो लिखी हुई बातें हैं और कही हुई बातें हैं उन पर उन्होंने बात किया। उस विचार से आप सहमत हो सकते हैं या नहीं भी हो सकते, हम भी सहमत हो सकते हैं कई बातों, नहीं भी हो सकते, लेकिन आप जो उनके विचारों को उन्होंने लिखे हुए विचारों को उन्होंने यहाँ प्रस्ताव किया, वो उनकी बात नहीं है, उनकी बातें नहीं है, कोटेशन उन्होंने कोट किया, जो उनको कहना था वो किया। तो आप कितने ये बातें जो उनको कही हुई है उस विचारधारा यहाँ पर वो बोल रहे हैं, उससे हो सकता है वो भी सहमत नहीं है, हम भी सहमत नहीं, आप भी सहमत नहीं हो सकते, लेकिन बार बार उसको बात करने से रोकना, दिस इज मोस्ट अनडेमोक्रेटिक। फ्रीडम ऑफ स्पीच को आप रोक रहे हैं और फ्रीडम ऑफ स्पीच को कट करने की आदत तो है ही उनको।